So today we come on to the third refractive error, which is astigmatism. Okay. Now, I have taught you in what I feel is slightly increasing level of, you can say, difficulty in comprehension. Myopia is the easiest to understand. What I've noticed over the years, what children don't answer in myopia is when I start asking the fundus changes in pathological myopia. I'm always very surprised, like supposing I'm asking something, some student in Viva about myopia, so I say, tell me the classification. So they'll start off generally with the easiest classification, which is axial and curvature and this and that. And then when I say, okay, what about the other classification? So they'll, so some of the slightly better ones will say, okay, ma'am, simple myopia and pathological myopia and congenital myopia, right? And then I say, okay, theek hai, pathological ke features batao ya uske fundus features batao. Then they don't know. What I can't understand is, do you people read half chapters? I mean, how can you know half the chapter and not know the other half of the chapter? How is that even possible? Right? So, see, I don't like students who don't come with a copy. It's not even amusing. There's another one standing outside. Thodi der mein wo ghusega. Kitna indiscipline hai yaar tumhare batch mein. Kya karne aaye ho tum? अगर तुमको तुमको इतना विश्वास है, आज मैं तुमसे, तुमको सब चीज दिमाग में बैठाना है ना, कॉपी नहीं, हंसो मत, मैं सीरियसली बोल रही हूं. तुमको सब चीज दिमाग में बैठाना है, ठीक है ना? राइट. तो तुम दिमाग में बैठाओ, मैं तुमसे पूछूंगी. इसीलिए ना कॉपी नहीं लाए हो, क्योंकि तुमको सब चीज दिमाग में बैठाना है. तो आप बिठाइए, अब मैं पूछूंगी आपसे. तो जब मायोपिया पूछना शुरू करते हैं, आधी चीजें आप लोग को आती हैं क्या? आप लोग आधा ही चैप्टर पढ़ते हैं? अगर टेरिजियम पूछना शुरू करते हैं तो टेरिजियम के टाइप्स आप बता देंगे, ठीक है? और अगर टेरिजियम का ट्रीटमेंट पूछे तो ट्रीटमेंट आपको नहीं आता है. तो मुझे समझ नहीं आता है कि जब टेरिजियम, तो लाइक अगर हम पन्ने में देखें तो डेढ़ पन्ने का टॉपिक है, लिटरली वन साइड एंड अनदर साइड. तो क्या तुम लोग एक ही पन्ना पढ़ते हो, दूसरा पढ़ते ही नहीं हो? हाउ इज इट इवन पॉसिबल? व्हाट काइंड ऑफ स्टडीज यू पीपल डू? See, don't think that there is any escape from studies and hard work once you are in medical line. There is absolutely zero escape. Kisi ko bhi padhna duniya mein achha nahi lagta hoga. Bahut rare, koi 0.01% log honge. Oh, come in. Right? Agar aapko, agar koi bachcha bahut man laga ke padh raha hai, remember, us bachcha abhi aap hi ki age ka hai. Uske bhi wahi sab likes, dislikes chahte hain jo aapki hain. उसको भी सोना उतना ही अच्छा लगता है, उसको भी सोशल मीडिया पे जाके देखना कौन कहाँ घूम रहा है उतना ही अच्छा लगता है. अगर वो बच्चा पढ़ रहा है, वो मन मार के पढ़ रहा है. और मेडिकल में घुसे हैं तो मन मारना सीख लीजिए. आपको मन मार करके ही मेहनत करनी पड़ेगी और तभी आप मेडिकल में कुछ कर सकते हैं. डॉक्टर भी हजारों की संख्या में हो गए, हजारों की संख्या में. आपको पीजी भी अभी निकालना है. सो ये इस तरह का जो 250 बच्चों में 50 बच्चे आए हैं, दिस इज जस्ट नॉट एक्सेप्टेबल. I don't know why I'm scolding the 50 who have turned up, but please convey my extreme disappointment and annoyance at the 200 who are too lazy to come here when their parents are literally paying lakhs of rupees for them to be sitting here and studying. And what are they doing? They're having a gala time outside. So please tell them this, that they are doing wrong by their parents. Not even to themselves. अपनी तो भाड़ में जाए जिंदगी, पर पेरेंट्स जो करोड़ों रुपए दे दे करके तुम लोग यहाँ पढ़ा रहे हैं, कम से कम आके बैठ तो जाया करो, कुछ तो दिमाग में घुसेगा. वेरी बैड, वेरी वेरी बैड. और उन लोग को रिमाइंड करा देना कि मैम अटेंडेंस लेके बैठेंगी और वाइवा तो तुम लोग का मैं ही लूंगी, चाहे आपके टर्मिनल हो चाहे फाइनल एग्जाम हो. जो बच्चे इस तरह से एबसेंट रहेंगे तो उनका वाइवा भी उसी तरह से लिया जाएगा. जो पढ़ा रहे हैं ना वही पूछेंगे, और तुम लोग जवाब नहीं दे पाओगे ये भी बता दें. बहुत सारी चीजें हम बताते हैं जो किताब में नहीं मिलती है. ऑल राइट, हैविंग सेड दैट एंड वेस्टेड 10 मिनट्स ऑफ माय टाइम, सो लेट अस स्टार्ट विद एस्टिगमेटिज्म. नाउ आई टोल्ड यू दैट मैं इंक्रीजिंग लेवल ऑफ डिफिकल्टी में मैंने पढ़ाया था. मायोपिया वॉज द इजिएस्ट, हाइपरमेट्रोपिया वो स्लाइटली डिफिकल्ट, बिकॉज वहां पे बच्चे जब किताब से पढ़ते हैं तो जनरली उन लोगों को कॉन्सेप्ट ऑफ लेटेंट हाइपरमेट्रोपिया, फैकल्टेटिव एब्सोल्यूट मैनिफेस्ट,
ये नहीं समझ में आता है ये क्या है, व्हाट इज इट, ठीक है, रट लेते हैं, बट इफ आई आस्क इन डिटेल सो दे कैन नॉट आंसर. सो आई होप इन माई लास्ट क्लास यू हैड सम कॉन्सेप्ट ऑफ व्हाट इज लेटेंट, व्हाट इज फैकल्टेटिव एंड व्हाट इज एब्सोल्यूट हाइपरमेट्रोपिया, राइट. सो टुडे वी आर गोइंग टू स्टडी एस्टिग्मैटिज्म. एस्टिग्मैटिज्म इज स्लाइटली, आई वुड से स्लाइटली मोर कॉम्प्लिकेटेड देन आइदर ऑफ द टू. यही तीन कंडीशंस को मिला के हम रिफ्रैक्टिव एरर्स बोलते हैं. प्लीज डोंट थिंक कि प्रेस बायोपिया, जो कि ओल्ड एज में चश्मा प्लस का लग जाता है, ठीक है, बिकॉज अकोमोडेशन खत्म हो जाता है, प्रेस बायोपिया इज नॉट अ रिफ्रैक्टिव एरर, ठीक है, इट इज एन एरर ऑफ अकोमोडेशन. सो अगर आपसे एग्जाम में पूछा जाए कि नेम सम रिफ्रैक्टिव एरर्स, आपको तीन ही बोलने हैं, मायोपिया, हाइपरमेट्रोपिया एंड एस्टिग्मैटिज्म. सो डेफिनेशन, astigmatism is that error of refraction in which parallel rays from infinity, ye words har definition mein rahenge, theek hai, parallel rays from infinity do not form a point focus on the retina when accommodation is at rest due to varying refractions from different meridians in the eye, okay, due to varying refractions from different meridians in the eye. नाउ अभी तक हमने जो मायोपिया या हाइपरमेट्रोपिया पढ़ा, मायोपिया में हमने पढ़ा कि द कन्वर्जिंग पावर ऑफ द आई इज मोर देन व्हाट इज रिक्वायर्ड फॉर दैट आई और फॉर द रेज टू बी फोकस्ड ऑन द रेटिना, इट इज मोर, तो रेज जल्दी फोकस हो जाती हैं. लेकिन सारी रेज मेरिडियन मतलब कितने क्लॉक आवर्स, अगर आप घड़ी के क्लॉक आवर्स देखें तो एवरी मिनट यू कैन से इज अ मेरिडियन, राइट. सो किसी भी मेरिडियन से रेज आ रही थी वो सारी एक ही पॉइंट पे फोकस हो रही थी, they were being focused on one point. Hypermetropia mein we studied that the converging power of the eye is less than what is required for that eye. So rays retina ke peeche jaake focus hoti hain, but they are still getting focused all at one point. Now what happens when the curvature of the cornea or the lens is not so exact, matlab kisi meridian pe, let us just talk about the two main primary meridians, ठीक है, the vertical and the horizontal meridian. So maybe vertical meridian का, and let's just think about cornea, या let's take cornea lens as one thick lens system, ठीक है. So let us assume कि जो vertical meridian है उसका curvature थोड़ा जरूरत से ज्यादा है और horizontal meridian का ठीक है. तो पूरी बंडल ऑफ रेज रिमेंबर राउंड होती है, ठीक है, राउंड होती है, तो जो जितनी हम हॉरिजॉन्टल मान रहे हैं, हॉरिजॉन्टल वाली तो सारी फोकस हो जाएंगी रेटिना में, लेकिन वर्टिकल मेरिडियन जरूरत से ज्यादा है, तो वर्टिकल वाली रेटिना के पहले फोकस हो जाएंगे कि बाद में की रेटिना पे, पहले की बाद में, पहले फोकस हो जाएंगे, ठीक है. तो आप देख रहे हैं कि दो पॉइंट फोसाई बन रहे हैं. ये अब हमने एक अलग चीज देखी जहां पे जो कन्वर्जिंग या जो रिफ्रैक्टिंग सरफेस है वो स्फेरिकल नहीं है. स्फेरिकल मतलब उसके हर मेरिडियन पे एक सा कर्वेचर या एक सा कन्वर्जिंग पावर नहीं है. सो ऐसी सरफेस जिसमें कि, एंड लेट अस जस्ट टॉक इन टर्म्स ऑफ द टू प्रिंसिपल मेरिडिया विच इज वर्टिकल एंड हॉरिजॉन्टल, इन विच बोथ द टू मेरिडिया आर नॉट, डू नॉट हैव द सेम कन्वर्जिंग पावर, उसको हम टोरिक सर्फेस कहते हैं, ठीक है, टोरिक सर्फेस. सो आप लोगों को एग्जाम में कभी कभी, अगर आपका एग्जामिनर बहुत अच्छे मूड में नहीं है जब क्वेश्चन पेपर बना रहा है एक्सटर्नल एग्जामिनर, तो वो टर्म्स कोनोइड नाम की एक चीज दे देगा शॉर्ट नोट्स में, ठीक है. सो ये डायग्राम आप लोग ध्यान से देखिए, खड़े हो जाइए जो बिना कॉपी किताब के आए हैं, खड़े हो जाइए आप. ठीक, किसका ले लिया आपने, किसका लिया है कॉपी, है, दे दो वापस, वापस दो, तुम कुछ नहीं लिखोगे, तुम दिमाग में बैठाओगे, तुम ही से पूछेंगे आज. डायग्राम को ध्यान से देखो, कौन सा मेरिडियन वर्टिकल हॉरिजॉन्टल दिखा रहा है, ठीक है, ये टॉरिक सरफेस है, इसमें से रिफ्रैक्शन या कन्वर्जेंस हो रहा है, रिफ्रैक्शन हो रहा है. कौन सी सर्फेस आपको ज्यादा कर्व लग रही है, हॉरिजॉन्टल की वर्टिकल, उसी को जवाब देने देना, बाकी लोग शांत बैठे. हॉरिजॉन्टल, ठीक है, आगे आइए, पॉइंट करके बताओ बेटा, हॉरिजॉन्टल का फोकल पॉइंट कहाँ बन रहा है, वर्टिकल का कहाँ बन रहा है, जाओ जाओ उधर जाओ, पॉइंट करो, हम लोग तुम्हारा सिल्वेट भी देखें, बहुत बढ़िया, वेरी गुड,
और वर्टिकल का कहाँ बन रहा है? वहां बन रहा है. वेरी गुड, बढ़िया, जाओ बैठ जाओ. गुड. सो इसको टॉरिक सरफेस कहते हैं. नॉर्मली हम लोग की लिड ना हमारे कॉर्निया पे थोड़ा सा प्रेशर डालते रहती है, ठीक है, नॉर्मली. तो आप लोग को क्या लगता है, नॉर्मली ज्यादातर जो एस्टिगमेटिज्म मिलेगा उसमें वर्टिकल मेरिडियन ज्यादा कर्व्ड होगा कि हॉरिजॉन्टल? कोई नहीं जवाब देगा तो तुमको देना, अपने आप दे दो. नॉर्मली हमारी जो आईलिड है वो कॉर्निया पे प्रेशर डालती है, अपर आईलिड, ठीक है, अपर आईलिड है ना, कवर कर रही है ना कॉर्निया को. तो वर्टिकल मेरिडियन ज्यादा कर्व हो जाएगा कॉर्निया को का कि हॉरिजॉन्टल? वर्टिकल. वेरी गुड, ठीक है, वर्टिकल. बहुत तेज बच्चा, इसीलिए कॉपी नहीं लाया था. अभी तक तो एकदम 100% इसका रिकॉर्ड जा रहा है, सब सही जवाब. कॉर्निया पे प्रेशर डाल रही है, हमारी कॉर्निया ऐसे है, गोल है ना. अब यहां से अपर लिड प्रेशर डाल रही तो वर्टिकल मेरिडियन कर्व हो गया. ये आईलिड है, प्रेशर डाला, वर्टिकल मेरिडियन कर्व हो गया. हॉरिजॉन्टल पे कोई प्रेशर नहीं पड़ रहा है, वो वैसे का वैसे है. तो नॉर्मली हमारी आंख में अगर एस्टिगमेटिज्म होता है तो वर्टिकल मेरिडियन ज्यादा कर्व्ड है तो कौन सी रेज पहले फोकस हो जाएंगी, वर्टिकल की हॉरिजॉन्टल? वर्टिकल भाई, जो ज्यादा कर्व्ड है उसमें रेज पहले फोकस होंगी, जो कम कर्व्ड है उसमें थोड़ा बाद में फोकस होंगी. इसको विद द रूल एस्टिगमेटिज्म कहते हैं. तो ज्यादातर हमारी आंख में विद द रूल एस्टिगमेटिज्म मिलता है. अभी मैं बाद में पढ़ाऊंगी आप लोग को, बाद में लिख लीजिएगा. अगर आपसे एग्जाम में मैं पूछूं व्हाट इज विद द रूल एस्टिगमेटिज्म, तो आप इजी अपने शब्दों में क्या बोल सकते हैं, मैम बिकॉज ऑफ प्रेशर ऑफ द लिड ऑन द कॉर्निया द वर्टिकल मेरिडियन इज मोर कर्व्ड देन द हॉरिजॉन्टल एंड दिस इज विद द रूल एस्टिगमेटिज्म, ठीक है. ऑब्वियसली अगर विद द रूल एस्टिगमेटिज्म है तो अगेंस्ट द रूल एस्टिगमेटिज्म भी होगा. तो चलो वो हम बाद में पढ़ेंगे. टॉरिक सर्फेस सबको समझ में आ गई क्या होती है, क्योंकि इसी के बेसिस पे आपको स्टर्म्स कोनॉइड शॉर्ट नोट आएगा. कोई भी नहीं पढ़ाता है स्टर्म्स कोनॉइड, पर मैं पढ़ाऊंगी क्योंकि मैं पढ़ती खुद बहुत ज्यादा थी इसलिए मैं पढ़ाती भी बहुत ज्यादा हूँ. राइट, सो इटियोलॉजी ऑलमोस्ट सेम चलेगी. देखो मायोपिया हाइपरमेट्रोपिया में जो आप लोग ने ये वाली इटियोलॉजी देखी थी ये ऑलमोस्ट सेम चली थी, ठीक है, बेस्ड ऑन यू कैन से द कर्वेचर एंड ऑल दीज थिंग्स. इसमें कर्वेचर एटलीस्ट और इंडेक्स सेम चल रहा है, थोड़ा सा डिफरेंस हो जा रहा है. तो कर्वेचर में कॉर्निया में अभी हमने पढ़ा विद द रूल सीन इन नॉर्मल आइज और अगेंस्ट द रूल सीन पोस्ट ऑपरेटिवली. अगेंस्ट द रूल में क्या होता है, नाउ रिमेंबर अगेंस्ट द रूल एस्टिगमेटिज्म आपको या तो मैनुअल ईसीसीई, मैनुअल ईसीसी एक्स्ट्रा कैप्सुलर कैटरैक्ट एक्सट्रैक्शन, या तो मैनुअल ईसीसी सर्जरी में मिलेगा या SICS में मिलेगा, स्मॉल इंसिजन कैटरैक्ट. फेको में नहीं मिलेगा, ठीक है, फेको में नहीं मिलेगा. फेको का ऐसे भी हम इधर उधर इंसिजन लगाते हैं उसमें नहीं. ये सर्जरीज जो दोनों है इसमें हम इंसिजन सुपीरियरली लगाते हैं स्क्लेरा पे, ठीक है. अब मैं इधर दिखा रही हूँ, लिड के ऊपर नहीं लगाते हैं, लिड हटा के स्क्लेरा पे लगाते हैं, ठीक है. और मैनुअल ECC में हम सुपीरियर लिम्बस पे इंसिजन लगाते हैं. रिमेंबर कोई भी इंसिजन जो सुपीरियरली और ऐसे हॉरिजॉन्टली है, जब ये इंसिजन जब स्कारिंग होके हील करता है तो जब फाइब्रोसिस होती है तो वो उस इंसिजन को ऐसे कॉन्ट्रैक्ट करती है. तो एक तो इंसिजन लिम्बस पे है, जो लिम्बस पे है ऑब्वियसली वो कॉर्निया को ज्यादा अफेक्ट करेगा, लेकिन इवन स्क्लेरा वाला थोड़ा बहुत कॉर्निया को अफेक्ट कर देता है बिकॉज ये जो इंसिजन ऐसे है या जो ऐसे है लिम्बस पे, सुपीरियर लिम्बस पे, वो ऐसे करके कॉर्निया, जब वो खुद ऐसे करके कॉन्ट्रैक्ट होगा तो थोड़ा बहुत कॉर्निया के भी कर्वेचर को चेंज कर देगा. नॉर्मली मैंने बताया था अपर लिड के प्रेशर से वर्टिकल मेरिडियन ज्यादा कर्व्ड होता है, लेकिन ये सर्जरीज जिसमें हम सुपीरियर हॉरिजॉन्टली प्लेस्ड इंसिजन लगाते हैं, वो इंसिजन जब फाइब्रोसिस से कॉन्ट्रैक्ट करता है तो वो कॉर्निया को ऐसे कॉन्ट्रैक्ट करता है, मतलब उसके हॉरिजॉन्टल मेरिडियन को ज्यादा कर्व्ड बना देता है. दिस इज अगेंस्ट द रूल एस्टिगमेटिज्म. इफ यू आर आस्क्ड इन एग्जाम्स व्हाट इज अगेंस्ट द रूल एस्टिगमेटिज्म, योर आंसर विल बी normally in eyes the vertical meridian in the cornea is more curved because of pressure of the upper eyelid, but in eyes jisme surgery hui hai jahan pe ek incision horizontally superiorly lagaya gaya hai, theek hai, aise mein jab wo incision contract karta hai to wo horizontal meridian of cornea ko zyada curved kar deta hai and that is against the rule astigmatism. lenticular lenticonus, lenticonus is a condition jisme ki
जो लेंस का सरफेस है वो बहुत ज्यादा कर्व्ड हो जाता है, ठीक है. एंटीरियर लेंटिकोनस एक एल्पोर्ट सिंड्रोम होता है उसमें मिलता है. सो जस्ट नो कि लेंटिकोनस लेंस का एंटीरियर सरफेस बहुत कर्व्ड है, एस्टिगमेटिज्म हो जाता है. मतलब पूरा जो एक स्फेरिकल होता है ना, कि आप कहीं से भी पावर आप देख लें एकदम एग्जैक्टली सेम है, वो हट जाता है, टॉरिसिटी आ जाती है, टॉरिक सरफेस बन जाएगा, ठीक है. डिजीजेस ऑफ द कॉर्निया, टेरिजियम, टेरिजियम अभी आप लोग ने पढ़ लिया है, कंजंक्टाइवा हो गया आप लोग का, नहीं हुआ है, ठीक है. टेरिजियम, केराटोकोनस, कॉर्नियल स्कारिंग, ये सारे जो कंडीशंस हैं, ठीक है, ये कॉर्निया पे कुछ कुछ हो रहा है. केराटोकोनस भी कॉर्निया का बल्जिंग है, टेरिजियम एक कंजंक्टाइवा की ग्रोथ है जो कॉर्निया पे आ जाती है, ठीक है. अब कोई चीज उग करके और कॉर्निया पे आ रही है, उसको दबा रही है, उसको टेढ़ा मेढ़ा करेगी ही करेगी, ठीक है. कॉर्निया का जो स्फेरिकल नेचर है उसको जरूर डिस्टॉर्ट करेगी. कॉर्नियल स्कार, कॉर्नियल अल्सर हुआ, कॉर्निया पे ट्रॉमा हो गया, वो हील किया तो कॉर्निया की जो स्मूथ बढ़िया सरफेस थी स्फेरिकल, ठीक है, उसको डिस्टॉर्ट करेगी. सो ये जब डिस्टॉर्ट करती है तो रिमेम्बर इट डज नॉट फॉलो एनी वेरी नॉर्मल चीज की, अच्छा वर्टिकल मेरिडियन है, एकदम इररेग्युलर टाइप का डिस्टॉर्शन होता है. इसलिए जो एस्टिगमेटिज्म भी होता है एकदम इररेग्युलर होता है, आप कुछ नहीं बोल सकते कि ये देखो वर्टिकल मेरिडियन में, कुछ नहीं पता चलता है, टेढ़ा मेढ़ा हो जाता है सब चीज, ठीक है. इंडेक्स अर्ली कैटरैक्ट में हो जाता है एस्टिगमेटिज्म. ऑब्वियसली जो एरियाज ज्यादा जिसमें रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है वो जल्दी कन्वर्ज कर जाएंगे, जिसमें कम है वो बाद में करेंगी, मल्टीपल फोकल पॉइंट्स बन जाएंगे, सो एक तरह का एस्टिगमेटिज्म हो जाएगा. डिसेंट्रेशन ऑफ द लेंस और द आईओएल, डिसेंट्रेशन ऑफ द नेचुरल क्रिस्टलाइन लेंस या आईओएल, अगर लेंस ऐसे टिल्टेड हो गया है, डिसेंट्रेशन नेचुरल लेंस का क्या कब हो सकता है, सपोजिंग किसी को कोई बैडमिंटन खेल रहा है, ठीक है, उसको आके जोर से शटल कॉक लगी. रिमेंबर छोटे ऑब्जेक्ट से ना, जो जो ये जो हमारा ऑर्बिटल रिम है और उससे छोटी चीज है वो आई में ज्यादा ट्रॉमा कर सकती है, क्योंकि जो बड़ी वाली है ना उसको एक तरह से ऑर्बिटल रिम उसका इम्पैक्ट ले लेती है काफी हद तक, इवन दो हमारी आई ऑर्बिटल रिम से थोड़ी सी तो बाहर प्रोट्रूडेड रहती है, ठीक है. हेलो, हाँ, डॉक्टर अभी तो क्लास ले रहे हैं, आपको फिर कॉल करते हैं, ठीक है. सो सपोजिंग सपोजिंग शटल कॉक आके लगी और बहुत जोर से लगी, हमारा जो लेंस है वो अपनी जगह पे रहता है, बहुत ही फाइन है, लाइक स्ट्रक्चर्स रहते हैं चारों तरफ, उसको जगह पे रखते हैं, सिलरी बॉडी से अटैच रहते हैं, जिनको क्या कहते हैं, जॉन्यूल्स, राइट. तो सपोजिंग उसको बहुत जोर से ऐसे लगी, ऊपर वाले जोन्यूल्स टूट गए, अब ये लेंस आगे ऐसे टिल्ट हो गया, तो यहां से जितनी रेज आएंगी वो जल्दी फोकस हो जाएंगी, और जो तिरछा हो गया ना अब पीछे से जो आएंगी वो अलग फोकस होंगी, मतलब अलग अलग फोकल, बेसिकली अगर किसी भी कारण से अलग अलग फोकल पॉइंट्स बन रहे हैं तो उसको हम एस्टिगमेटिज्म कहेंगे. सो ये हो गया. नाउ टाइप्स है रेगुलर इरेगुलर. अगर टू प्रिंसिपल मेरिडिया आर एट राइट एंगल्स टू ईच अदर तो हम रेगुलर, राइट एंगल्स या मतलब टू प्रिंसिपल मेरिडिया आर बींग फॉलोड. और इरेगुलर है अगर सर्फेस इज डिस्टॉर्टेड, जैसे कॉर्नियल स्कारिंग से, टेरिजियम से, ये सबसे बहुत इरेगुलर टाइप का एस्टिगमेटिज्म होगा, या इवन अर्ली कैटरैक्ट जो मैंने लिखा है. सो कोई ज्योमेट्रिक एनालिसिस पॉसिबल नहीं है कि ये ज्यादा मेरिडियन, ये वाला ज्यादा कर्व्ड है, ये कम कर्व्ड है, पता नहीं चलेगा. तो दैट इज इरेगुलर एस्टिगमेटिज्म. रेगुलर में, अब रेगुलर में सिंपल कंपाउंड एंड मिक्स्ड एस्टिगमेटिज्म आता है, और सिंपल एंड कंपाउंड में फर्दर भी क्लासिफाइड इनटू मायोपिक एंड हाइपरमेट्रोपिक, ठीक है. सुन के कितना कॉम्प्लिकेटेड लग रहा है, कोई अपने दिमाग से सोच के बता सकता है कि ये सिंपल कंपाउंड और मिक्स्ड क्या हो सकता है एस्टिगमेटिज्म? सिंपल कंपाउंड और मिक्स्ड, इसको आप लोग को दो फोकल पॉइंट के हिसाब से मुझे बताना है, दो फोकल पॉइंट, क्योंकि हम लोग जनरली दो मेजर जो मेरिडियन है उन्हीं को कंसिडर करते हैं, वर्टिकल हॉरिजॉन्टल हो या ओब्लिक हो जाए या बायो ओब्लिक हो जाए, ठीक है. सो आप लोग को बताना है कि एक फोकल पॉइंट कहाँ बन रहा है और दूसरा कहाँ बन रहा है, सिंपल कंपाउंड और मिक्स्ड. तुम भगवान से मनाओ कोई आंसर कर दे, नहीं तो तुमको करना पड़ेगा, तुम अभी हनुमान जी को याद करो, बताओ. चलो अच्छा, ओ अरे तो तेज वाले बच्चे थे, तुम खा रहे थे पिछली बार, मैं पूछ नहीं पाई थी, खड़े हो.
खा चुके हो, इस बार खा के आए, बताओ। अगर क्या एक दूसरे से आ गए ऐसे तो मिक्स हो जाएगा भैया, रेटिना के हिसाब से बताओ मुझे। दो फोकल पॉइंट अगर, अब कि सब तो बता दिया मैंने, दो फोकल पॉइंट भी बता दिया, रेटिना भी बता दिया, अब तो कुछ बचा ही नहीं बताने में। बताओ बताओ रिजुल, उसको क्या बता रहे हो मुझे बताओ, गैस ही करो, तुम मुझसे गैस करोगे, बगल में नहीं बात करेंगे आप। ठीक है, इसका कहना है अगर दोनों रेटिना के आगे है तो सिंपल, और सिंपल किस टाइप का होगा, मायोपिक या हाइपरमेट्रोपिक? दोनों आगे है तो सिंपल मायोपिक होगा, और दोनों पीछे है तो सिंपल हाइपरमेट्रोपिक हो जाएगा, और एक आगे और एक पीछे है तो मिक्स्ड हो जाएगा। ठीक है, तो ऐसे होता है मिक्स्ड, एक आगे एक पीछे। तो फिर ये तो कंपाउंड क्या हुआ? कंपाउंड, आप बैठ जाइए, कंपाउंड क्या हुआ फिर? और भी बहुत सारे पॉइंट्स है। ठीक है, चलो क्वाइट क्लोज। इरेग्युलर तो सबको समझ में आ गया, स्कारिंग ऑफ कॉर्निया, केराटोकोनस, अर्ली कैटरेक्ट, मतलब जहां पे कोई टिपिकल आपको मेजर मेरिडिया नहीं मिल रहे हैं। बहुत प्यारा डायग्राम है मेरे पास। क्वाइट क्लोज यू वर रिजुल, बट यू वर नॉट करेक्ट। अकेले अकेले केक खा के आओगे तो ऐसे ही होगा। बैठ जाओ। सिंपल मायोपिक मीन्स एक सर्फेस या एक मेरिडियन से तो रेज रेटिना पे फोकस हो रही है, और दूसरे से रेटिना के आगे हो रही है कि पीछे हो रही है? आगे हो रही है। तो ये कौन सा हुआ? सिंपल हाइपरमेट्रोपिक में एक रेटिना पे फोकस हो रही है, दूसरे रेटिना के पीछे हो रही है। कंपाउंड मायोपिक में दोनों रेटिना के आगे हो रही है, कंपाउंड हाइपरमेट्रोपिक में दोनों रेटिना के पीछे हो रही है, और मिक्स्ड में एक आगे एक पीछे। तो रिजुल तुम एक में तो करेक्ट है, मिक्स तुमने सही बताया था। सबको समझ में आ गया? सिंपल मायोपिक एक तो ठीक आ रहा है, एक तो किन पेशेंट्स को ज्यादा दिक्कत आएगी देखने में, सिंपल मायोपिक को कि कंपाउंड मायोपिक को? कंपाउंड मायोपिक को, है ना, उसका तो एक भी फोकल पॉइंट रेटिना में नहीं बन रहा है। अच्छा, खड़े हो जाओ। और कौन? अगर मैं इधर भी देख के खड़े हो जाओ बोलूं तो तुम्ही को खड़े होना है। इतना खुश हो रहा है, लॉलीपॉप थोड़ी दे रहे हैं बेटा, पनिशमेंट है एक तरह का। अब आप ये बताइए, मिक्स्ड एस्टिगमेटिज्म वाले में नजर ज्यादा अच्छी होगी कि सिंपल मायोपिक में? गुगली क्वेश्चन था। Do you want to change your answer? इसे कहते हैं कि भगवान जब आपको मौका दें और तब भी आप ना लें। Do you still want to change your answer? Mix वाले में, मतलब मैं तुमको बेवकूफ बनाते जाऊंगी तुम बनते जाओगे? बैठ जाओ। There is a case जहां mixed astigmatism वालों को बहुत अच्छा दिखता है, वही है स्टर्म्स कोनॉइड जो हम पढ़ेंगे अभी। ठीक है, एनीवे, ऑब्लिक एस्टिगमैटिज्म होता है जहां टू मेरिडियंस डू नॉट लाई इन द प्रिंसिपल प्लेन, मतलब वर्टिकल हॉरिजॉन्टल नहीं होते हैं लेकिन राइट एंगल्स पे होते हैं। कैसे? ऐसे हो जाएं। अब देखो ये राइट एंगल्स पे है लेकिन वर्टिकल हॉरिजॉन्टल नहीं है, ठीक है, इसको ऑब्लिक एस्टिगमैटिज्म कहते हैं। एंड बाय ऑब्लिक एस्टिगमैटिज्म इज वेयर दे आर नॉट एट राइट एंगल्स, ऐसे देख रहे हो, ये है राइट एंगल्स एंड एकदम ही रेगुलर, ठीक है, ये हो गया ओब्लिक और ये हो गया बाय ओब्लिक। ओके, बाय ओब्लिक में दे आर नॉट इवन एट राइट एंगल्स बट दे क्रॉस ओब्लिकली। सिम्टम्स, ब्लर्ड विजन, आई स्ट्रेन। रिमेंबर लो डिग्रीज ऑफ एस्टिगमैटिज्म वाले भी हमेशा ना वो अकोमोडेट करके कोशिश करते रहते हैं साफ देखे, दे विल डू स्क्विंटिंग। एस्टिगमैटिज्म पहचानने का एक बहुत आसान तरीका है, आप लोग फोटोज देखें या मैं जब बच्चों को देखती हूँ, आप लोग जो बैठे हुए हैं, कई बच्चे हमेशा अपना सर ऐसे रखेंगे, यू नो व्हाई दे आर टिल्टिंग देयर हेड, दे आर ट्राइंग टू निगेट देयर एस्टिगमैटिज्म। तो आप लोग अगर देखेंगे कि हर फोटो में आपका सर ऐसे ही है, बी 100% श्योर यू हैव सम डिग्री ऑफ एस्टिगमैटिज्म। ठीक है, नॉट एप्लीकेबल टू गर्ल्स, दे मे बी थिंकिंग दैट दिस एस्पेक्ट इज प्रीटियर, सो मे नॉट एप्लीकेबल, बट फॉर बॉयज, बिकॉज बॉयज डोंट बॉदर, उनको लगता है वैसे भी गंदे दिख रहे हैं, वैसे भी गंदे दिख रहे हैं, राइट, दे डोंट बॉदर। सो
बॉयज अगर आप लोग देखें कि हमारी हर फोटो में हमारा सर तिरछा है, या हम जब भी बैठते हैं हम किसी को भी देख, तो मतलब आप समझ जाएंगे आपको एस्टिगमेटिज्म है. यू नीड टू विजिट द ऑफ्थाल डिपार्टमेंट. इज दैट एब्सोल्युटली क्लियर? अब जैसे तुम्हारा सर तिरछा है थोड़ा सा, वो व्हाइट टी शर्ट लगातार उसका सर तिरछा है पर उसको नींद आ रही है, उसका उस पर मैंने नजर रखी, आई एम वेटिंग कि वो सोए और मैं उसको डांटू. ही नोज दैट, इसलिए ही इज ट्राइंग नॉट टू स्लीप, बट आई नो ही इज स्लीपी. और देखें किसका सर तिरछा है. नहीं सीधा मत करो भाई, आई एम ट्राइंग टू डायग्नोज. ऐसे ऐसे सब हो रहे हैं. अरे भाई ये कोई चोरी थोड़ी कर रहे हो तुम लोग कि हमको एस्टिगमेटिज्म है, हम नहीं देखने देंगे मैम को. ठीक है. सो साइंस, ओह मैंने लिखा भी है, हेड टिल्ट. हेड टिल्ट, थोड़ा सा सर तिरछा रहेगा. ठीक है, मुझे है मेरा सर तिरछा ही रहता है. हाफ क्लोजर ऑफ लिड्स, लोग ऐसे करके देखेंगे हमको साफ दिख रहा है. ठीक है. स्कारिंग ऑफ कॉर्निया और डिसेंट्रेशन ऑफ लेंस, ये सब चीजें मतलब हम लोग को दिखेंगी ऑफ्थेल्मोलॉजिस्ट को. आप लोग को केस सिर्फ रटना है. टिल्टेड या ओवल डिस्क मिलेगी ऑफ्थेल्मोस्कोपिकली. ऑफ्थेल्मोस्कोपी और रेटिनोस्कोपी अलग अलग चीजें हैं. रेटिनोस्कोपी आप लोग सोचते हैं रेटिना, रेटिनो से रेटिना और स्कोपी से देखना. और फिर मैं पूछती हूँ एग्जाम में रेटिनोस्कोपी क्या होता है, मैम रेटिना को देखना. नहीं, हम लोग कभी भी मेडिकल साइंस ना बच्चों के लिए इजी नहीं बनाते हैं. तो अगर रेटिना को देखना ही होता तो कितना इजी हो जाता, तो है ही नहीं. ठीक है, रेटिना को देखना है ऑफ्थेल्मोस्कोपी. ऑफ्थेल्मो मींस आई, स्कोपी मींस देखना, तो आई की रेटिना को देखना. तो रेटिनोस्कोपी क्या हुआ ये मैं बाद में बताऊंगी, बट इट इज डेफिनेटली नॉट रेटिना को देखना. देखते हैं रेटिना को बट नॉट रियली. सो इन्वेस्टिगेशंस में आप रेटिनोस्कोपी कर सकते हैं, केराटोमीट्री कर सकते हैं, जैक्सन्स क्रॉस सिलेंडर से देख सकते हैं, एस्टिगमैटिक फैन है. इनफैक्ट अभी एस्टिगमैटिक फैन है ना, तुम लोग बहुत सारे लोग अभी अपना, खास करके जो एकदम स्ट्रेट बैठे हैं, जो बच्चे स्ट्रेट बैठे हैं ना, अभी तुम लोग से देखो मैं तुम लोग का एस्टिगमेटिज्म खुद डायग्नोज करवाती हूँ. प्लेसिडोस डिस्क से देख सकते हैं एंड कंप्यूटराइज्ड कॉर्नियल टोपोग्राफी से देख सकते हैं आप लोग. इन्वेस्टिगेशन ये सब एस्टिगमेटिज्म के लिए है. सो दिस इज रेटिनोस्कोपी. ये जो लेफ्ट साइड में है, ये लेफ्ट साइड में आपको रेटिनोस्कोप दिख रहा है, इसको स्ट्रीक रेटिनोस्कोप कहते हैं. रेटिनोस्कोपी इज अ मेथड टू सी द रिफ्रैक्टिव एरर इन द आई. इज दैट एब्सोल्यूटली क्लियर? रेटिनोस्कोपी से हम रेटिना से जो ग्लो आ रही है या जो शेडो आ रही है उसके बेसिस पे रिफ्रैक्टिव एरर को ऑब्जेक्टिवली देखते हैं. ऑब्जेक्टिवली, क्योंकि अदरवाइज हम जो चश्मे की जांच करते हैं तो हम तो पेशेंट से पूछते हैं अब साफ दिख रहा है कि अब अच्छा दिख रहा है, इससे अच्छा दिख रहा है कि, वो तो बहुत ही मतलब सब्जेक्टिव हो गया. रेटिनोस्कोपी इज एन ऑब्जेक्टिव मेथड, राइट? और ये जो है ये पेशेंट रेटिनोस्कोपी कर रहा है, इसने अपने हाथ में स्ट्रीक रेटिनोस्कोप नहीं पकड़ा है, इसने मिरर रेटिनोस्कोप पकड़ा है. ठीक है, लेकिन ऐसे ही रेटिनोस्कोपी करते हैं, ऐसे पेशेंट को बैठा के और फिर हम लोग शेडोज देखते हैं. आप लोग को क्लिनिक्स में रेटिनोस्कोपी पढ़ाएंगे हमारे पीजीज. सो रेटिनोस्कोपी इज अ मेथड टू सी द रिफ्रैक्टिव एरर. रेटिनोस्कोपी में हम शेडो का मूवमेंट देख के, क्या होता है ना कि हम जब रेटिनोस्कोप से देखते हैं डायलेटेड में, तो हम लोग को डिपेंडिंग ऑन द रिफ्रैक्टिव एरर रेटिना से एक रेड कलर की ऐसे स्ट्रीक टाइप की एक शेडो हिलते हुए दिखती है. उस शेडो को हम आंख के आगे लेंस लगा लगा करके, सपोजिंग +1, +2, +3 लगाया और देखा अब शेडो नहीं मूव कर रही है, पूरा ग्लो आ गया, मतलब हमने न्यूट्रलाइज कर दिया. अब अगर दूसरे मेरिडियन में अभी भी, और अगर पूरे में ग्लो आ गया, किसी भी मेरिडियन में कोई शेडो नहीं आ रही है, मतलब स्फेरिकल एरर है, कोई एस्टिगमेटिज्म नहीं है. लेकिन आपने एक लेंस लगाया और एक मेरिडियन में, सपोजिंग ऐसे हॉरिजॉन्टल हम देख रहे हैं, ठीक है, ऐसे ऐसे हम हॉरिजॉन्टल देख रहे हैं, तो हॉरिजॉन्टल में आपने न्यूट्रलाइज कर दिया. फिर आपने वर्टिकल देखना शुरू किया और आपने देखा, अरे अभी तो है मूवमेंट, वो शेडो जो स्ट्रिप सी दिख रही है वो मूव कर रही है. दैट मींस कि हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल में अलग अलग पावर है, उसी से पता चल जाता है कि एस्टिगमेटिज्म है. ठीक है, सो रेटिनोस्कोपी इज अ मेथड टू सी द रिफ्रैक्टिव एरर इंक्लूडिंग एस्टिगमेटिज्म. जैक्सन्स क्रॉस सिलेंडर, आपको बस पता होना चाहिए कि इस तरह का एक क्रॉस सिलेंडर होता है. ये बहुत कॉम्प्लिकेटेड चीज है. जैक्सन्स क्रॉस सिलेंडर से भी हम एस्टिगमेटिज्म देख सकते हैं. ठीक है, जैक्सन्स क्रॉस सिलेंडर में प्लस एंड माइनस सिलेंडर इनकॉर्पोरेटेड रहता है अलग अलग एक्सिस पे. ये इसका एक्सिस मार्क्ड है, एक एक्सिस पे ये +0.5 दिखाएगा, एक पे -0.5 दिखाएगा. ठीक है, और इससे हम इट्स अ लिटिल कॉम्प्लिकेटेड बट यू शुड जस्ट नो द नेम. एस्टिगमैटिक फैन, जितने बच्चे एकदम सामने बैठे एक आंख बंद करके एस्टिगमैटिक फैन को देखिए,
दबाना मत आंख येलो टी शर्ट। रिजुल हाथ से बंद करो बेटा, आंख नहीं मारना है, हाथ से बंद करिए, पाम से दबाना नहीं है। आप लोगों को कुछ लाइंस क्लियर, जो बच्चे चश्मा पहन के बैठे हैं उनको नहीं, अगर आपका अच्छा रिफ्रैक्टिव करेक्शन है आपको सारी लाइंस सेम दिखेंगी, लेकिन अदरवाइज कुछ बच्चों को अगर एस्टिगमेटिज्म है, जो खास करके जिन्होंने चश्मा नहीं लगाया है, तो आप लोग को कुछ लाइन ज्यादा ब्राइट दिखेंगी और कुछ डेफिनेटली ब्लर्ड दिखेंगी। कितनों को ऐसा दिख रहा है, हाथ उठाओ। उठाओ हाथ। सबको सब लाइंस क्लियर दिख रही है, वाह क्या बात है। आओ तुम लोग क्लिनिक में, अभी मैं देखती हूँ रेटिनोस्कोपी कर करके किसी का निकला एस्टिगमेटिज्म, तो सबको सारी क्लियर दिख रही है। एक्चुअली ऐसे ही बहुत ब्लर्ड है सारी लाइंस, कोई भी लाइन नहीं ब्लर्ड दिख रही है किसी मेरिडियन में, एकदम क्लियर हो जाएगा। दो तीन लाइंस एकदम बंच में ब्लर्ड दिखेंगी उसी मेरिडियन में, तुमको नहीं दिख रही, ठीक है मान गए चलो भाई, किसी को भी नहीं, ठीक है। आप लोग का सबका परफेक्ट रिफ्रैक्शन है, और बाकी जिन्होंने चश्मा पहना है आपको तो ऑब्वियसली करेक्टेड है ना, अगर एस्टिगमेटिज्म भी है। कोई भी बच्चे ऐसे हैं जिनका सिलेंडर पावर है चश्मे में, वेरी गुड, तो यू हैव एस्टिगमेटिज्म राइट, सो एटलीस्ट यू आर अवेयर कि तुम्हारे चश्मे में सिलेंडर पावर है। सो दिस इज एन एस्टिगमेटिक फैन, कुछ नहीं, इसको एक आंख बंद करा के पेशेंट को दिखवाओ। एंड सॉरी इसको देखने का तरीका है कि दे आर सपोज टू जस्ट फोकस स्ट्रेट अहेड एट द वर्टिकल लाइन, तो फिर कहीं ना कहीं पे जब आप वर्टिकल लाइन को फोकस करेंगे तो आपको लगेगा कि बंच ऑफ फ्यू लाइन्स आर वेरी क्लियर एंड फ्यू लाइन्स आर नॉट सो क्लियर, उससे पता चल जाता है कि किस मेरिडियन में आपको एस्टिगमेटिज्म है। ऑब्वियसली वो वाली आपकी ठीक से फोकस नहीं हो रही है, जैसे आई एम लुकिंग एट इट आई नो क्लियरली, लुकिंग एट द वर्टिकल लाइन आई नो क्लियरली कौन सी ब्लर्ड दिख रही है, ठीक है। ये अगर आप आपके खुराना वगैरह में बनाए आप बुक में देखेंगे तो यू विल बी एबल टू अप्रिशिएट मोर, मे बी इतना बड़े स्क्रीन पे ना अप्रिशिएट नहीं हो रहा है, बहुत सारे लोग का निकलेगा माइनर डिग्रीज ऑफ एस्टिगमेटिज्म। दिस इज अ प्लेसीडोस डिस्क, प्लेसीडोस डिस्क इज अ वेरी रेडिमेंट्री काइंड ऑफ इंस्ट्रूमेंट, ठीक है, बहुत ही मतलब बेसिक चीज है, कुछ नहीं है, ये एक राउंड चीज है जिसमें व्हाइट एंड ब्लैक कंसेंट्रिक सर्कल्स पेंटेड होते हैं और बीच में एक छेद होता है, ठीक है, और आपको ऐसे करके और प्लेसीडोस डिस्क को के बीच वाला जो ये जो व्यूइंग अपर्चर है उसमें अपनी आंख रख के और पेशेंट के कॉर्निया को देखना है, और आपके प्लेसीडोस डिस्क पे लाइट पड़नी चाहिए कहीं से भी, आप चाहे पेशेंट को खिड़की की तरफ ले जाएं और खिड़की की लाइट आपके प्लेसीडोस डिस्क पे पड़नी चाहिए, प्लेसीडोस डिस्क पे लाइट पड़ेगी और ये लाइट रिफ्लेक्ट होके कॉर्निया पे जाएगी, तो आपको कॉर्निया पे ऐसे ये कंसेंट्रिक सर्कल्स के चित्र अंकित दिखाई देंगे, ठीक है। अगर आप इनसे बहुत प्यार करते हैं तो आपको अपनी आप छवि अंकित दिखाई देगी, वो अलग बात है, लेकिन अदरवाइज आप इनसे अगर नहीं प्यार करते हैं तो आपको प्लेसीडोस डिस्क के कंसेंट्रिक सर्कल्स दिखाई देंगे, ठीक है। इतना सीरियसली मेरा जोक किसी ने आज तक नहीं सुना होगा, ठीक है। देखो तो जरा ध्यान से उसकी आंखों में देखो कौन दिख रहा है तुमको, देखना ही नहीं चाह रहा है, इसकी आंखों में मैं देखूंगा, हम लोग का तो काम ही आंखों में देखना है ना। तो कैसे पता चलेगा एस्टिगमेटिज्म है, बताइए खड़े हो जाइए भाई, अगर कोई नहीं बोलेगा तो आपको बोलना है, आप कॉपी किताब लेके नहीं आए, कैसे पता चलेगा प्लेसीडोस डिस्क से आपने कॉर्निया में कंसेंट्रिक सर्कल्स दिखाई दे रही, कैसे पता चलेगा एस्टिगमेटिज्म है, वेरी गुड, बहुत तेज हो तुम, क्या नाम है तुम्हारा, वेरी गुड, ठीक है चलो गुड, तो क्या दिखेगा, ठीक है राइट, बहुत तिरछी टेढ़ी मेढ़ी सर्कल्स दिख रही है तो किस तरह का एस्टिगमेटिज्म होगा, मतलब यश नहीं बोलेगा तो आप लोग बोलेंगे ही नहीं, जो बच्चा सो रहा है खड़े हो जाओ, तुम व्हाइट टी शर्ट, हाँ बहुत टेढ़ी मेढ़ी, बहुत ही तिरछा टेढ़ा मेढ़ा प्लेसीडोस जिससे रिफ्लेक्शन दिख रहा है तो कैसा एस्टिगमेटिज्म होगा, हाँ इरेग्युलर, वेरी गुड वेरी गुड, बैठ जाओ।
यू मे इवन सी कि हॉरिजॉन्टली ओवल दिख रहा है ऐसे या ऐसे दिख रहा है, ठीक है, टेढ़ा मेढ़ा ऐसे दिखना जरूरी नहीं है, कंप्रेस दिखेंगे सारे, ठीक है। अरे खैर एनीवे, ये मैंने फोटोज नहीं लगाई है। केराटोमीट्री और कंप्यूटेड कॉर्नियल टोपोग्राफी, केराटोमीटर हमारे पास है, इससे हम कॉर्निया का कर्वेचर देख सकते हैं, ऑटोमेटेड होता है, पेशेंट को बैठाते हैं, आप लोग ने हम लोग के यहाँ आके देखी होंगी सारी मशीन्स में हम पेशेंट को ऐसे ही बैठाते हैं, वो फोटो खींच लेता है। हमारे पीजीज बेचारे दिन भर बैठ के केराटोमीट्री करते रहते हैं, आप लोग जाके थोड़ा मैम मैम करिए हमें दिखा दीजिए तो मैम लोग दिखा देंगे आपको, ठीक है। कंप्यूटराइज्ड कॉर्नियल टोपोग्राफी भी पेंटाकैम नाम से आता है, बहुत अच्छे से कॉर्निया का एंटीरियर सर्फेस का कर्वेचर, पोस्टीरियर सर्फेस का कर्वेचर, सब चीज बहुत अच्छे से ग्राफिक पैटर्न में आपको मिल जाएगी। ऑफ्थाल बहुत ही ज्यादा एडवांस्ड हो गई है एंड वेरी वेरी मशीन, मतलब एडवांस्ड मशीन डिपेंडेंट। सो ट्रीटमेंट क्या करेंगे, रेगुलर एस्टिगमेटिज्म में हम सिलिंड्रिकल लेंसेज दे देंगे। देखो ये क्लिनिक्स की चीज है, लेकिन चलो क्लिनिक्स ही में बताएंगे। सिलिंड्रिकल लेंसेज मतलब सपोजिंग किसी को सिंपल मायोपिक एस्टिगमेटिज्म है, ठीक है, सिंपल मायोपिक एस्टिगमेटिज्म है इन द हॉरिजॉन्टल मेरिडियन। इससे क्या समझे आप लोग, द गर्ल इन द येलो टी शर्ट, सिंपल मायोपिक एस्टिगमेटिज्म इन द हॉरिजॉन्टल मेरिडियन, इसका क्या मतलब हुआ, अपने शब्दों में आप समझाएं। ऐसा मत करो सारे लड़के आज जवाब दे रहे हैं, लड़कियों का मतलब ऐसे नाक नहीं कटवाओ, जवाब दो। अरे तो बेटा मैं बोल रही हूं ना कि सिंपल मायोपिक इन द हॉरिजॉन्टल मेरिडियन, तो एक फोकस क्यों कह रही हो, कौन सा फोकस, हॉरिजॉन्टल वाला आगे बनेगा और एक फोकस कहां बनेगा, सिंपल है वो रेटना पे बन जाएगा। तो हम उसको चश्मे में स्फेरिकल लेंस नहीं देंगे, क्योंकि स्फेरिकल लेंस में हर जगह पावर रहता है। अगर सपोजिंग उसको हमने देखा एस्टिगमेटिज्म मायोपिक है ना, तो -1 डिग्री का है, वन डायोप्टर का है, ठीक है, तो हम उसको वन डायोप्टर सारे मेरिडियन में नहीं दे देंगे, हमको केवल उसको हॉरिजॉन्टल मेरिडियन में वन डायोप्टर देना है, हमको उसको वर्टिकल में नहीं देना है, नहीं तो हम वहां दे देंगे तो बेचारे का जो रेटना पे बन रहा था -1 कर देंगे तो पीछे जाके बन जाएगा, ठीक है। सो इस वाले को हमको शिफ्ट करा के रेटना पे करना है तो -1 डायोप्टर का देंगे। तो रिमेंबर स्फेरिकल जो लेंसेज होते हैं उसमें पावर चारों तरफ होता है, हर मेरिडियन में 360 डिग्रीज सब जगह होता है, बैठ जाओ बेटा। लेकिन सिलिंड्रिकल लेंसेज में पावर केवल एक एक्सिस पे होता है, केवल एक एक्सिस पे। ये क्लिनिक्स की चीज है, मैं तुम लोग को दिखा के पढ़ाना चाहती हूं, लेकिन अभी मेरे पास लेंस है नहीं, पर चलो मैं बता दे रही हूँ आप लोग के कम से कम दिमाग में एक बार तो रहेगा, जब बच्चे फिर हमारे पीजीज पढ़ाएंगे तो आपको दोबारा याद हो जाएगा। जो सिलिंड्रिकल लेंस में एक्सिस मार्क्ड रहता है ना, उसमें कोई पावर नहीं रहता है, इट इज अ प्लेन मिरर, अ प्लेन ग्लास, उसके राइट एंगल पे सारा पावर रहता है, राइट एंगल पे, ठीक है। तो हम सिलेंडर को या तो 180 डिग्रीज पे, जहां पे हम एक्सिस रखते हैं ना, हम वो डिग्री बोलते हैं, तो हॉरिजॉन्टल एक्सिस पे हमको -1 का सिलेंडर चाहिए, है ना, क्योंकि आगे फोकस हो रहा है -1 उतना, तो हमको उसको -1 का हॉरिजॉन्टल एक्सिस पे चाहिए। अब मैंने आपको बताया कि जो सिलिंड्रिकल लेंस है उसके एक्सिस पे तो पावर नहीं रहता है, पावर इज एट राइट एंगल्स, राइट। तो हम जब लिखते हैं, लेकिन तो हम लिखते हैं कि वी आर प्लेसिंग दिस सिलिंड्रिकल -1 डायोप्टर का एट 180 डिग्रीज जो एक्सिस मार्क्ड है, या 90 डिग्रीज, ठीक है। तो ऐसे केस पे जहां हमको हॉरिजॉन्टल एक्सिस पे -1 डायोप्टर का पावर चाहिए, हम एक्सिस को 180 डिग्रीज पे रखेंगे कि 90 डिग्रीज पे, खड़े हो जाओ। हाँ बताओ बेटा, यू रेजिंग योर हैंड, बोलो, कोई बात नहीं, खड़े हो जाओ। 90 डिग्री पे, क्यों, योर आंसर इज करेक्ट, क्योंकि हमको 180 डिग्री पे पावर चाहिए, हमको हॉरिजॉन्टल का करेक्ट करना है ना, तो हमको पावर, एंड आई जस्ट टोल्ड यू कि जहां पे एक्सिस है वहां कोई पावर नहीं होता है, उसके राइट एंगल्स पे होता है, तो हम एक्सिस को 90 पे रखेंगे ताकि पावर हमको राइट, क्यों नहीं, जहां मार्क था वहीं पावर बना दिया, कुछ होगा इसका रीजनिंग, मेरी मैथ्स बहुत खराब है,
क्या रीजनिंग होगा, सलोनी आई डोंट नो, बट एनी वे यू आर राइट. तो हमको जहां पे भी पावर चाहिए हम उसके 90 डिग्रीज पे एक्सेस रखते हैं. तुम लोग को इससे बेसिकली कुछ लेना देना नहीं है, मैं अपने पीजीज के लिए बता रही थी. ठीक है, बैठ जाओ. तो आप सिलिंड्रिकल लेंसेज दे सकते हैं. जस्ट आपको जानना इतना जरूरी है कि सिलिंड्रिकल लेंस में पावर केवल एक एक्सिस पे होता है. क्यों? क्योंकि हमको करेक्शन भी केवल एक मेरिडियन में चाहिए, हमको चारों तरफ करेक्शन नहीं चाहिए. ठीक है, रिजिड या टॉरिक कॉन्टैक्ट लेंसेज भी यूज कर सकते हैं. ये जो रिजिड लेंसेज होते हैं ना, दे हैव सम पावर टू करेक्ट द कर्वेचर ऑफ द कॉर्निया. यू नो, एक बहुत ही अच्छा एक सिस्टम आ गया है विच इज कॉल्ड ऑर्थोकेरेटोलॉजी. ऑर्थोकेरेटोलॉजी, ऑर्थो मीन्स यू कैन से नॉट सेम, ऑर्थो वुड बी विद नो डिफेक्ट यू कैन से, चलो ऑर्थो है ना, नॉट नथिंग टू डू विद बोन्स. केराटो टर्म इज फॉर कॉर्निया, कॉर्निया राइट. सो ऑर्थोकेरेटोलॉजी में क्या होता है कि खास करके बच्चों में यूज हो सकता है, बट आई सीन इट इन अडल्ट ऑल्सो, कि रात में ये रिजिड कॉन्टैक्ट लेंस पहन के बच्चे सो जाते हैं एंड वो उनके कॉर्निया के हिसाब से बनाया जाता है आफ्टर डूइंग अ केराटोमेट्री, सीइंग कि उनके कॉर्निया का कर्वेचर क्या है, किस मेरिडियन में है एग्जैक्ट एक्सिस, उसी हिसाब से उनके लिए स्पेशल लेंस बनाया जाएगा. वो लेंस वो पहन के सोएंगे और रात भर वो लेंस उनके कॉर्निया को उसी हिसाब से डिफॉर्म करेगा. ठीक है, अगले दिन वो निकाल देंगे एंड उनका कॉर्निया का डिफॉर्मेशन कम से कम शाम तक रहता है. तो दे आर स्पेक्टिकल फ्री, दे आर स्पेक्टिकल फ्री राइट. ओके, सो एनीवे सर्जरी भी कर सकते हैं. जो मोर कर्व्ड एक्सिस है वहां पे आप कट्स दे सकते हैं. अगर अगर जो एस्टिगमेटिज्म है आपने सूचर्स लगाए हैं कॉर्निया में उसकी वजह से हो रहा है, तो जो टाइट या लूज सूचर्स हैं उनको हम काट देते हैं. कई बार ना सूचरिंग, हम कॉर्निया में इंसिजन दिया हमने सूचरिंग की, वो इतना टाइट है वो कॉर्निया को डिस्टॉर्ट कर रहा है, तो सूचर्स को काट दीजिए. टिल्टेड आईओएल है तो उसको ठीक कर दीजिए, डिपेंडिंग ऑन द कॉज द इटियोलॉजी. और नहीं तो हम लेजर से भी करेक्ट कर सकते हैं लोअर डिग्रीज ऑफ एस्टिगमेटिज्म. ठीक है, इरेग्युलर एस्टिगमेटिज्म इज बेस्ट ट्रीटेड बाय रिजिड कॉन्टैक्ट लेंसेज. अगर बहुत ज्यादा खराब इरेग्युलर एस्टिगमेटिज्म हो गया है तो केराटोप्लास्टी में भी डन. व्हाट इज केराटोप्लास्टी, व्हाट इज केराटोप्लास्टी रक्षित? हाँ, क्या करते हैं केराटोप्लास्टी? व्हाट इज केराटोप्लास्टी? नहीं, ये सब तो ऊपर मैंने बोल दिया. व्हाट इज केराटोप्लास्टी? यस, जितने लोगों ने आज आंसर दिया सब खड़े हो जाए, आप खड़े हो जाइए, येलो टी शर्ट खड़े हो जाइए. और किसने, एक वो ब्लू ब्लू लड़की इज लुकिंग सो हाइपर, प्लीज खड़े हो जाओ बेटा. व्हाट इज केराटोप्लास्टी? अरे यार, हाँ दैट इज एक्जिमा लेजर. यस यस, येलो, वेरी गुड. कॉर्निया ट्रांसप्लांट इज केराटोप्लास्टी. Now you tell me कि कॉर्निया का ट्रांसप्लांट, आई एम गिविंग यू अ चॉइस, कौन से एनिमल से हम लेते हैं. ठीक है, आप लोग को मैं एक क्लू दे दे रही हूँ. पिग का जो जेनेटिक मटीरियल है दैट इज 99% सिमिलर टू ह्यूमन्स, बट माई चॉइसेज आर, कॉर्निया हम किससे लेते हैं? डॉग, रैबिट, पिग. पिग, ह्यूमन्स दे दोगे तुम अपना कॉर्निया किसी को? डेड से? ठीक है, कितने दिन पुराना? डेड, फ्रिज में रख सकते हैं 4 to 6 hours. कहाँ से लेंगे? पिग, रैबिट, और तीसरा मेरा क्या चॉइस था? चलो छोड़ो, डॉग, रैबिट, रैबिट. खेती होने लगती अब तक रैबिट की, इतने लोग अंधे हैं कॉर्नियल ब्लाइंडनेस से. पिग, रैबिट, डॉग, पिग. रक्षित तुम बैठ जाओ. कभी सुना है आप लोगों ने टीवी पे ऐड, नेत्रदान करिए, नेत्रदान, नेत्रदान? कभी सुना है कि लोग कुत्ते बिल्ली को बोल रहे नेत्रदान, रैबिट नेत्रदान, पिग तुम नेत्रदान करो, फॉर्म साइन करो? सुना है कभी? पिग का लोगे? बैठ जाओ. आपका आपका आंसर था none of the above. डी,
नन ऑफ द अबव. ही इज राइट. आफ्टर डेथ वी आस्क द अटेंडेंस एंड पीपल प्लेज देयर आइज ना कि हम मरने के बाद नेत्रदान करना चाहते हैं. ठीक है, अटेंडेंस से पूछा जाता है. एंड देन उनका कॉर्निया विद इन 6 आवर्स ले लेना चाहिए. ठीक है, कॉर्नियोस्क्लेरल बटन एंड देन दैट कैन बी ट्रांसप्लांटेड विद इन 1 to 2 days. राइट, ठीक है. पिग, इमेजिन. सो ओ माय गॉड, आई जस्ट हैव. एनीवे, अब आप लोग को ये मैंने क्या लिखा है भाई, रिफ्रैक्शन बाय एस्टिग्मैटिक सर्फेस है. एस्टिग्मैटिक और टॉरिक सर्फेस हैज वन मेरिडियन मोर कर्व देन द अदर. और एग्जाम्पल, हॉरिजॉन्टल मोर कर्व देन द वर्टिकल. द मोर कर्व्ड हॉरिजॉन्टल मेरिडियन विल हैव मोर रिफ्रैक्टिव पावर देन द लेस कर्व्ड मेरिडियन. ये सबको समझ में आ गया है ना? तुम तो रटो बेटा, अभी तुमसे ये स्लाइड में बुलवाऊंगी. ठीक है, द हॉरिजॉन्टल रेज विल देयरफॉर कम टू अ फोकस बिफोर द वर्टिकल रेज. ठीक है, ज्यादा कर्व्ड है तो उसकी रेज पहले फोकस में आएंगी. देयर आर देयरफॉर टू फोसाई एंड नो डेफिनेट इमेज इज एवर फॉर्म्ड बट मियरली अ ब्लर्ड इफेक्ट इज प्रोड्यूस्ड बाय अ डिफ्यूज बंडल ऑफ रेज. क्योंकि रेटना पे जो पड़ रहा है ना, रेटना के आगे फोकस हो रहा है, सपोजिंग पीछे फोकस हो रहा है, तो कुछ रेटना पे कोई फोकल पॉइंट ही नहीं बन रहा है. फ्रॉम द एस्टिग्मैटिक लेंस टिल द फाइनल कन्वर्जेंस ऑफ द लेस कर्व्ड मेरिडियन. This bundle of rays is called Sturm's conoid. Please remember, it does not rhyme with drum. It is not strum. It is Sturm. मैं Sturm पढ़ाती हूँ, तुम लोग exam में strum लिखते हो. क्यों करते हो ऐसा? It is not drum से rhyming strum. It is Sturm's conoid. ठीक है? आपके question paper में भी अगर गलती से strum लिखा हो, आपको Sturm ही लिखना है. So the bundle of rays that is converging from a toric surface till the final convergence of the less curved meridian, that entire bundle of rays is called Sturm's conoid. So, ye Sturm's conoid jo hai, the bundle of rays converging from a toric surface till the final converging point of the less curved meridian is called Sturm's conoid. Ye kon type ka ban raha? Ye Sturm's conoid hai. इसका मतलब क्या है? मैं क्यों स्टर्म्स कोनोइड कर रही हूँ? बाप रे, कितने मैंने बनाए हैं. ओ, यही तक है. अच्छा, द डिस्टेंस बिटवीन द कन्वर्जेंस ऑफ द मोर कर्व्ड मेरिडियन एंड द फोकल पॉइंट ऑफ द लेस कर्व्ड मेरिडियन, या डिस्टेंस बिटवीन द फोकल पॉइंट फ्रॉम द मोर कर्व्ड मेरिडियन टू द लेस कर्व्ड मेरिडियन, इसको इंटरवल या फोकल इंटरवल ऑफ स्टर्म कहते हैं. ठीक है, फोकल इंटरवल ऑफ स्टर्म. ये ना बताएं, बहुत रेयर चांस है कि पूछा जाएगा, बट अगर पूछ लिया जाएगा तो मुझे कम से कम ग्लानी नहीं होगी कि मैंने हाई पढ़ाया क्यों नहीं. अब ये तुम लोग एग्जाम में खूब बनाते हो. इतना बच्चे ये डायग्राम बनाते हैं. देखो, मैंने ना अपने पावर पॉइंट में मैंने ये काट दिया था नीचे. आज मैंने ये ऐड किया क्योंकि मैंने देखा मैं काट के भी पढ़ाऊं तो बच्चे ये बनाते ही बनाते हैं, तो तुम लोग को बहुत अच्छा लगता है ये, तो मैंने सोचा मैं ये ऐड कर दूं. तो आज मैंने ये फोटो ऐड की है. सो यहां पे राइट, यहां पे आप देखेंगे कि क्योंकि हॉरिजॉन्टल जो मेरिडियन है ज्यादा कर्व्ड है, तो हॉरिजॉन्टली रेज जल्दी जल्दी कन्वर्ज हो रही हैं, तो ज्यादा पास आ गई हैं. तो यहां पे अगर हम एक क्रॉस सेक्शन लेंगे तो हॉरिजॉन्टली क्योंकि वो पास आ गई है तो कम होगा, वर्टिकली ज्यादा होगा. यहां पे हॉरिजॉन्टल वाली एकदम कन्वर्ज हो गई है और वर्टिकल वाली अभी धीरे धीरे कन्वर्ज होना शुरू हुई है, तो यहाँ पे एक स्ट्रेट लाइन होगी क्योंकि हॉरिजॉन्टल रेज सारी एकदम ही फोकल पॉइंट पे आ गई हैं. यहां पे आप देखेंगे कि वर्टिकल वाली और कन्वर्ज हो गई है और हॉरिजॉन्टल वाली वापस डाइवर्ज होना स्टार्ट हो गई है. ठीक है, और यहां पे आप देखेंगे कि जितना हॉरिजॉन्टल वाली का डाइवर्जेंस है और वर्टिकल वाली का कन्वर्जेंस है वो बराबर है, तो एक सर्कल बन गई है, विच इज कॉल्ड सर्कल ऑफ लीस्ट, का क्या लिखा है, कंफ्यूजन, सर्कल ऑफ लीस्ट डिफ्यूजन. इसीलिए मैंने हटाया होगा जरूर, सर्कल ऑफ लीस्ट डिफ्यूजन. ठीक है, अगर ये सर्कल ऑफ लीस्ट डिफ्यूजन बाय एनी चांस रेटिना के आसपास बन रहा है तो अच्छा एक चीज तुम लोग बताओ, ये हॉरिजॉन्टल से यहाँ पे फोकल पॉइंट बन गया, वर्टिकल से यहाँ पे, और सपोजिंग इस पेशेंट का रेटिना यहाँ पे है, तो ये कौन से टाइप का एस्टिग्मैटिज्म हुआ?
मिक्स्ड हुआ, वेरी गुड. सबसे पहले किसने बोला, हाथ उठाओ. अरे अच्छी बात है भाई, अच्छी बात है. किसने बोला था, तुमने बोला था? तुमसे पूछ भी नहीं रहे बेटा, मुझे विश्वास था तुमने नहीं बोला. अगर रक्षित से पूछ, somebody said mixed, ठीक है, बिल्कुल mixed astig. तो remember, उन mixed astigmatic लोगों में जिनमें सर्कल ऑफ लीस्ट डिफ्यूजन रेटिना के आसपास बन रहा है, उनका विजन स्ट्रेंजली काफी सही रहता है, क्योंकि कन्वर्जेंस ऑफ द लेस कर्व्ड मेरिडियन एंड डाइवर्जेंस ऑफ द मोर कर्व्ड मेरिडियन से एक सर्कल से बन जाता है, ठीक है. और फाइनली इस पॉइंट पे आकर के क्या हो रहा है, वर्टिकल वाली तो कन्वर्ज हो गई है, हॉरिजॉन्टल वाली काफी डाइवर्ज हो रही है, और इस पॉइंट पे आके सभी डाइवर्ज हो रही है. एनीवे, व्हेन द डाइवर्जेंस ऑफ वन बंडल ऑफ रेज इज इक्वल टू द कन्वर्जेंस ऑफ द अदर बंडल, द सर्कल सो फॉर्म्ड इज कॉल्ड द सर्कल ऑफ लीस्ट डिफ्यूजन. इफ दिस सर्कल ऑफ लीस्ट डिफ्यूजन फॉल्स एट और नियर द रेटिना, डिस्टेंट विजन इज रिलेटिवली गुड even with high degrees of astigmatism as distortion of image is least. Theek hai, so that was, anyway I'll leave it at that slide only. I hope this was understandable. Agar aapke paas Sturm's